जो अर्ली मॉर्निंग कॉफ होता है उसकी वजह होती है कि रात में सोते समय हम बिस्तर में हैं और जनरली कुछ ओढ़े हुए हैं, क्विल्ट ओढ़ा हुआ है, चादर ओढ़ी हुई है और बॉडी वार्म रहती है। पर जैसे उठे तो ठंडे मौसम में स्पेशली अचानक से फिर आप उठे और दरवाज़ा खुला, खिड़की खोली और बाहर निकले तो ठंडी हवा का झोंका लगने से एकदम से खांसी का दौरा चल पड़ता है और कई बार साथ साथ वीजिंग साउंड, घरघराहट होने लगती है। तो ये टिपिकली अस्थमा में ऐसा होता है। और इस एक्सपोजर टू कोल्ड एयर, एक्सपोजर टू डस्ट एकदम से ही होता है एक। दूसरा कई बार जब क्रॉनिक थ्रोट खराब होता है, थ्रोट इन्फेक्शन में भी ऐसा होता है। सोते समय तो ठीक थे, तो जैसे आप उठे बाहर निकले तो मूवमेंट से और चेंज ऑफ पॉस्चर से कभी खांसी शुरू हो जाती है।